मैं ये जो है ब्राउन वाली मेरे को ये रेड है सारे का मैंने मिक्स कर दिया है यहाँ पे। सारे यहाँ पे रेड का अलग है 4 फेज जो है और एक 5 फेज, ये 5वां फेज जो है दोस्तों 24 वोल्ट DC का है। तो मैंने 5 वोल्ट यहाँ DC का पूरे यहाँ पे सर्किट को शॉर्ट कर दे रहा हूँ। ये शॉर्ट कर दिया है दोस्तों। आप जो चाहें जब आपको कोई दिक्कत ना हो बनाने में, मैं इसलिए वीडियो बना रहा हूँ। तो 5 एक हो गया दोस्तों और ये हो गया, मैं दिखा देता हूँ दोस्तों। इसलिए मुझे क्या करना है, एक ब्लैक वाली स्लिप डाल देना है दोस्तों, ऐसी वाली स्लिप और अपना पहले इसमें डाल देना है। उसके बाद इसके साथ ऐसे कर देना है। उसके बाद इसको ऐसे करते हैं तो इसमें हमें डालना है। मैंने इसको नहीं खोल दिया था, मैं इसे डाल देता हूँ। ठीक है दोस्तों, इसे डालने के बाद फिर मैं इसे ऐसे कर दे रहा हूँ। उसके बाद इसे देख ले दोस्तों, एक हो गया नेगेटिव पॉइंट 0 वोल्ट DC, 24 वोल्ट DC। बाकी है ये PLC का आउटपुट है 2 4 5 पीस, 5 नहीं 4 है, 4 है PLC का आउटपुट, 4 है PLC का आउटपुट। ये बुलेट कलर जो है यह है इमरजेंसी का दोस्तों। और दोस्तों ये देख लो इमरजेंसी का इनपुट है ये बुलेट कलर दोस्तों, देख लीजिए। तो मैं इसके अब क्या करूँगा, टेस्ट लगा आयरन डालूँगा दोस्तों इसमें। इसे करने के बाद देख सकते हैं, तो मैं लगाना शुरू कर देता हूँ दोस्तों। दोस्तों थोड़ी देर के लिए मैं स्टार्ट कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, इस तरह मैंने कर दिया है चारों तरफ इसका स्लिप में। अब इस पर क्या करेंगे, इस पर स्लिप ये ऐसे करके दोस्तों चढ़ा देंगे, ये स्लिप चढ़ जाएगी दोस्तों। ये स्लिप मैंने चढ़ा दिया इसको। स्लिप चढ़ने के बाद दोस्तों इसके बाद इसमें गर्म हवा मार देंगे दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, हो गया दोस्तों, ये हो गई परफेक्ट। आप देखिए दोस्तों, तो दोस्तों ये देखिए बन के हो गया तैयार ये। अब हम इसे भी उसी की तरह इसे पैक कर देते हैं दोस्तों। बस इसे भी हम इसी तरह पैक कर देना है दोस्तों। थोड़ा सा ये मोटा है तो अच्छा लगेगा दोस्तों। बस ये हो गया। देखिए दोस्तों, मैं इस पर चढ़ा रहा हूँ ऐसे करके। आप भी चढ़ा के फिर डाल के ऐसे दोस्तों। उसके बाद मेरी तो ऐसे बनाना पड़ेगा ये, क्योंकि बीच में लगाना नहीं पड़ता है। तो आप इस तरह से हट जाना है दोस्तों, हट जाने से हवा मारते हैं।
दोस्तों हो गया बन के तैयार। अब ये हो गया सब दोस्तों बन के तैयार। ये देखिए अब मैं इसे लगा कर टाइट कर दूँगा दोस्तों। ये देख लीजिए दोस्तों, अब इसको मैं लगा करके सॉरी दोस्तों ये इसका ये है ये ऐसे भी चढ़ाना पड़ता है। ये भी चढ़ा कर ऐसे करके चढ़ा दीजिए। इसी का है दोस्तों, ऐसे करके फंसा गया। आगे दोस्तों ऐसे करके लगाने के बाद सारे A to Z प्रोसेस में आपको बता दिया है। आप कभी भी बना सकते हैं। ये इसमें स्क्रू डाल दिया मैंने, पेचकस डाल गया। इसे देखिए दोस्तों बस टाइट हो गया। हो गया दोस्तों बोल्ट है। और दूसरे स्क्रू डालना है दोस्तों इस पर। ये देख लीजिए दोस्तों, मैं डाल रहा हूँ स्क्रू। दोस्तों सर्वो का देख लिए आप, सर्वो का CN1 कैसे बनाया जाता है दोस्तों। ये C1 बन के तैयार हो गया दोस्तों। ये देखिए दोस्तों मैंने ये 6 मीटर की वायर है, इसे मैंने बनाया है C1। ये देख लीजिए दोस्तों C1 यह है। अब मैं सर्वो दिखा देता हूँ दोस्तों। ये दोस्तों बना है दोस्तों, ये देखिए बन के तैयार है। ये मोटर है सर्वो का, ये देख लीजिए सर्वो का मोटर ये है। ये इंडिपेंडेंट बॉक्स है दोस्तों। और ये है देख लीजिए, इसका सारे वायर बनाया हूँ मैंने। ये देख लीजिए दोस्तों ये। और ये देखिए दोस्तों HMI है, ये लगा HMI लगा हुआ है। और PLC ये देखिए ये भी वायर बनेगा दोस्तों। अभी मैंने इसका वायर बनाया है, इसका वायर बनाया है दोस्तों। और ये वायर बनाया है मैंने अभी, ये वायर बना के और इसमें आया है। ये भी इंडिपेंडेंट बॉक्स 2 है दोस्तों। और ये सर्वो में आया है दोस्तों, यहाँ लगा हुआ है देखिए सर्वो है दोस्तों। ये देखिए देख लीजिए दोस्तों। और ये सर्वो का सेंसर है दोस्तों, ये सर्वो का सेंसर है देख लीजिए, सर्वो का सेंसर है। ये सर्वो का मोटर है दोस्तों, देख लीजिए। ये पैनल है दोस्तों, सर्वो ट्विस्टर पैनल है। ये सारे ट्विस्टर है दोस्तों, ट्विस्टर पैनल है। अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। हमारे चैनल को जरूर देखिए। इलेक्ट्रिक से जुड़े वायरिंग के बारे में भी बताऊंगा दोस्तों। और क्या कहते हैं, हमारे चैनल को सबसे रणवीर नंबर 1 को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि और अच्छा वीडियो मैं आपको देता रहूं। थैंक यू, धन्यवाद दोस्तों। अब आज के लिए इतना ही बहुत है।